कैसा हुआ टाइपिंग? भाई साहब टाइपिंग की सबसे बड़ी समस्या है कि कीबोर्ड बहुत ख़राब था, बहुत ख़राब क्वालिटी का था। उसके बाद जब मैंने कंप्लेन करी तो कंप्लेन के बाद भी कीबोर्ड में उन्होंने बोला कि आईटी सॉफ्टवेयर इंजीनियर को बुला के लाता हूँ। और भाई साहब सबसे बड़ी समस्या ये है ना कि आप बुलाने के लिए गए हो तो आप रिस्पॉन्ड कर दो कि दोगे कि नहीं दोगे। आप बीच मझधार में सारे स्टूडेंट्स को छोड़ दियो और एक टाइपिंग की वजह से हमारा पूरा 1 साल बर्बाद हो सकता है। 1 साल नहीं, वर्षों की मेहनत बर्बाद हो जाती है। मेहनत तो बर्बाद हो जाएगी, अटेम्प्ट तो अगला फिर कब मिलेगा कब नहीं मिलेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो अब सोचिए हम 4 घंटा पिछले 1 महीने से सोए हैं। अब टाइपिंग की वजह से हम पेपर कितना भी अच्छा कर दें, हमारी सब बर्बाद होगी मेहनत। तो आप अब इसके लिए जो किया जा सके, जिसको स्ट्रोक आपका क्या बना है जी? स्ट्रोक क्या बना है सर? स्ट्रोक नहीं होता, टोटल काउंट्स जितने हैं वो पर मिनट स्ट्रोक उसी को कहते हैं। वो मेरा 1600 बना है सर। 1600 बना है जी। एक्यूरेसी क्या रही होगी? एक्यूरेसी लगभग रही होगी 80% 90% रही होगी। जी जी। ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर था, कीवर्ड था ज़्यादा? नहीं नॉर्मल था सर। टॉपिक था सर इन्वायरमेंट, ओशन इन्वायरमेंट पे था, ओशन इन्वायरमेंट, ठीक है, मरीन लाइफ पे था। ओके, थैंक यू। कैसा हुआ आपका टाइपिंग? अच्छा हुआ, उतना बहुत अच्छा तो नहीं हुआ, थोड़ा सा इशू था। उसमें टाइपिंग जो मतलब कीबोर्ड जो होते हैं ना, उसमें इशू था थोड़ा सा। स्ट्रोक क्या बना? 1500। एक्यूरेसी? एक्यूरेसी 95% लगभग। टॉपिक क्या था? टॉपिक मरीन लाइफ से रिलेटेड था, एनवायरनमेंट का जो उसमें साउंड से जो पॉल्यूशन हो रहा है मरीन लाइफ्स के ऊपर, सोनार और जो एयर गन से होते हैं, या हम लोग जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे मतलब काम चल रहा है, जैसे वाइब्रेशंस हो रहे हैं, उससे क्या क्या इफेक्ट हो सकता है मरीन लाइफ पे, इसका इफेक्ट के बारे में बात था। मरीन लाइफ में स्पेशल कीवर्ड ज़्यादा थे क्या? नहीं, ज़्यादा नहीं थे। चलिए, थैंक यू, ऑल द बेस्ट। कैसा हुआ टाइपिंग? सर एकदम अच्छा हुआ है, मतलब 1 मिनट पहले ही कंप्लीट हो गया था। वर्ड्स छोटे छोटे थे पूरे, तो आसानी से, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हुआ है कुछ। स्ट्रोक क्या बन रहा था आपका? स्ट्रोक सर मतलब जैसे यहाँ 14 मिनट में टोटल 2001 स्ट्रोक्स था, वो पूरा कंप्लीट हो गया था हमारा। जी सर। एक्यूरेसी क्या रही होगी? एक्यूरेसी सर हम मतलब अगर कहीं एरर हो रहा तो जैसे मॉडिफिकेशन का ऑप्शन था तो बैक स्पेस लगा के उसको सही कर ले। हमको लग रहा है ज़्यादा मतलब एरर भी नहीं हुआ होगा। तो टॉपिक क्या था? टॉपिक सर नहीं सर, ध्यान नहीं। टाइपिंग में बिजी थे? हाँ सर, उसी पे ज़्यादा ध्यान रहा। ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर आया था क्या? नहीं सर, नॉर्मल सा ही रहा। हाँ, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कीबोर्ड को लेकर इशू था। हाँ, कीबोर्ड वाला सर इशू रहा है, क्योंकि जो कीबोर्ड हमको लग रहा है बहुत दिनों से रखे हुए थे, इस वजह से पूरे जाम हो गए थे। अच्छा। हाँ, बहुत ज़्यादा उसमें मतलब प्रेस करना पड़ रहा था उसको। अच्छा, हाँ, ये थोड़ा आपका भी हुआ है? हाँ, हमारा भी। कैसा हुआ है? बढ़िया नहीं हुआ टाइपिंग। दिक्कत क्या आ गई? कीबोर्ड की दिक्कत थी उसमें। कीबोर्ड की दिक्कत थी? हाँ, कीबोर्ड क्या था, काम नहीं कर रहा था सही से। अच्छा, आपका स्ट्रोक क्या बना था? हमारा बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत फिर भी 17-18 है बस। 17-18। हाँ बस। एक्यूरेसी क्या होगी? एक्यूरेसी लगभग 90% के आसपास होगा। टॉपिक आपका क्या था? टॉपिक कोई सेम था, याद नहीं है कोई। किसी टॉपिक मान के चलिए, पोल्यूशन के नॉइज़ पोल्यूशन पे कोई दिया था। हाँ, नॉइज़ पोल्यूशन पे था, उसी पे दिया हुआ था। थैंक यू। ठीक हुआ। कैसा टाइपिंग हुआ है? टाइपिंग ठीक हुआ। अच्छा हुआ है? हाँ ठीक हुआ है, अब अच्छा तो रिजल्ट आएगा तब। स्ट्रोक क्या बना आपका? 2004 से। 2004 बना है, काफ़ी अच्छा बना है। एक्यूरेसी उसमें सो ही नहीं करता है। अरे तभी एक आइडिया रहता है ना, लगभग बच्चे कितना जान लेते हैं, कितना रहती है 90 तक तो रहती है। 90 लगभग एक्यूरेसी होगा। टॉपिक क्या था आपका? जी मतलब ये किस टॉपिक से रिलेटेड जो टाइप करना था, जो पूछा गया था? एक सिंपल स्टोरी टाइप के ऐसे आया था टाइप करने। बायोडायवर्सिटी के बारे में। अच्छा, मरीन इकोसिस्टम आपका भी था? हाँ, मैं भी देखिए। अच्छा, आपका क्या स्ट्रोक बना है? मेरा 2004 बना है। 2004। हाँ जी। आपका भी तो सेम बना है? हाँ जी। साथ ही टाइपिंग करते थे क्या? हाँ जी। कीबोर्ड का इशू था क्या सारे बच्चे? मेरे में कीबोर्ड का इशू था, पर मैंने उसे चेंज करवा लिया। चेंज करवा लिया। हाँ जी। मैक्सिमम बच्चे बोले चेंज ही नहीं किए हैं। नहीं, हमसे जिन्होंने पूछा उन्होंने चेंज कर दिया था हमारा लैब। सुबह कैसा पेपर हुआ आपका? सुबह पेपर इजी था, इजी टू मॉडरेट कहेंगे। सारे बच्चे बोले हैं जी। चलिए, थैंक यू।